सो वेलकम बैक टू द मास्टरमाइंड स्टोर यूट्यूब। आपको मिलने वाला है आज की वीडियो में एक धमाका कि हम गेमिंग पीसी बिल्ड करने वाले हैं बहुत शानदार i7 13 जनरेशन का। मैं आपको पीछे जाके जरा स्पेक्स बताता हूँ, तब तक फास्ट फॉरवर्ड में। सो आपको इस वीडियो में मिलने वाला है Core i7 का प्रोसेसर जो कि है 13 जनरेशन। इसको मैच करने के लिए हमने लिया है Asus का Prime Z790P D4। ये गेमिंग मदरबोर्ड होता है, प्राइम सीरीज का होता है और बहुत शानदार होता है। गेमर्स आजकल इसको प्रेफर कर रहे हैं और बहुत सारे फीचर्स हैं इसके। और हमने इसको कॉम्प्लीमेंट करने के लिए लिया है RTX 3070 Ti। RTX 3070 Ti हमारे पास ग्राफिक कार्ड है इसमें टफ गेमिंग सीरीज का। Asus को कॉम्प्लीमेंट करने के लिए Asus का ही हमने ग्राफिक कार्ड लिया है। इसकी लुक्स को गुड बनाने के लिए हमने और इसको कूल रखने के लिए Symphony 240 की ARGB डीप कूल कूलर लिया है, डीप कूल वाला। तो इसके साथ हम इसमें यूज कर रहे हैं ये Zebronics की हर्मेस कैबिनेट्स। ये वो हर्मेस नहीं है जो लग्जरी ब्रांड है, लेकिन हर्मेस है। इसका लुक आपको वीडियो में दिख रहा होगा। हम इसमें यूज करने वाले हैं WD Blue 500GB की NVMe स्टिक और साथ में हम यूज करने वाले हैं Trident Z RGB रैम्स। ये Trident Z RGB रैम बहुत ज्यादा परफॉर्मेंस बढ़ा देती है। ये आपकी RGB 32 मेगाहर्ट्ज की रैम है। और आपको इसके साथ कॉम्प्लीमेंट देने के लिए हमारे पास Logitech के गेमिंग G213 212 कीबोर्ड और 203 कीबोर्ड और माउस। तो इस पीसी को बिल्ड करते हैं बड़ी जल्द। और ये एक स्ट्रीमर का पीसी है, तो स्ट्रीमिंग के लिए C922 Pro HD स्ट्रीमिंग कैमरा हमने लिया Logitech का। साथ में ही हमने इसमें एक स्क्रीन भी लिया जो अभी यहाँ अवेलेबल नहीं है। मैं आपको बिल्ड के साथ साथ वो स्क्रीन भी दिखा दूंगा। तो लेट्स बिल्ड इट अप। तब तक आप इसके सिनेमैटिक शॉट्स देखिए।